देख दुखारी दीन दुह, देख दुखारी दीन दुह, समाज नर नार सब। देख दुखारी दीन दुह, समाज नर नार सब। दुह समाज सुर डाले। देख दुखारी दीन दुह, समाज नर नार सब। मघवा महामलीन, मुए मारे मंगल चहत। दोनों समाजों के सभी नर नारियों को दीन और दुखी देखकर महामलिन मन इंद्र मरे हुओं को मारकर अपना मंगल चाहता है। देख दुखारी दीन दुह, समाज नर नार सब। मघुवा महामलीन, मुए मारे मंगल चहत। कपट कुचाल शिव सुर राजू, पर अकाज प्रिय आपन काजू। काक समान पाकर पुरीति, छली मलिन कतौ न प्रतीति। छली मलिन कतौ न परतीति। देवराज इंद्र कपट और कुचाल की सीमा है। उसे पराई हानि और पराया लाभ ही प्रिय है। उसे पराई हानि और अपना लाभ ही प्रिय है। इंद्र की रीति कौए के समान है। वह छली और मलिन मन है। उसका कहीं किसी पर विश्वास नहीं है। कपट कुचाल शिव सुर राजू, पर अकाज प्रिय आपन काजू। देवराज इंद्र कपट और कुचाल की सीमा है। उसे पराई हानि और अपना लाभ ही प्रिय है। इंद्र की रीति कौए के समान है। वह छली और मलिन मन है। उसका कहीं किसी पर विश्वास नहीं है। प्रथम कुमति करे कपटु सकेला, सो उचाटु सबके सिर मेला। सुर माया सब लोग विमोहे, राम प्रेम अतिशय न बिछोहे। प्रथम कुमति करे कपटु सकेला। कपट नहीं, कटक। कपट। प्रथम कुमति करे कपटु सकेला, सो उचाटु सबके सिर मेला। सुर माया सब लोग विमोहे, राम प्रेम अतिशय न बिछोहे। प्रथम कुमति कर कपट सकेला। पहले तो कुमत बुरा विचार करके कपट को बटोरा। अनेक प्रकार के कपट का साज सजा। फिर वह कपट जनित उचाट सबके सिर पर डाल दिया। फिर देव माया से सब लोगों को विशेष रूप से मोहित कर दिया। किंतु श्री रामचंद्र जी के प्रेम से उनका अत्यंत विछोह नहीं हुआ। अर्थात उनका श्री राम जी के प्रति प्रेम कुछ तो बना ही रहा। प्रथम कुमति कर कपटु सकेला, सो उचाटु सबके सिर मेला। सुर माया सब लोग विमोहे, राम प्रेम अतिशय न बिछोहे। भये उचाट बस मन थिर नाही, छन बन रुचि छन सदन सुहाई। दुविधि मनोगति प्रजा दुखारी, सरित सिंधु संगम जनुबारी।
वही उचाट बस मन थिर नाही, छन बन रुचि छन सदन सुहाई, दुविधि मनोह गति प्रजा दुखारी, सरित सिंधु संगम जनु बारी। दुचित कतहु पर तो सुन लही, दुचित कतहु पर तो सुन लही, एक एक सन मर मुन कही, लगी हंस कह कृपा निधानु, सरिस स्वान मघवान जुबानु। चित्त दो तरफ हो जाने से वे कहीं संतोष नहीं पाते और एक दूसरे से अपना मर्म भी नहीं कहते। दुचित कतहु पर तो सुन लही, एक एक सन मर मुन कहीं। चित्त दो तरफ हो जाने से वे कहीं संतोष नहीं पाते और एक दूसरे से अपना मर्म भी नहीं कहते। लकी ही हस कह कृपा निधानु, सरिस स्वान मघवान जुबानु। कृपा निधान श्री रामचंद्र जी यह दशा देखकर हृदय में हंसकर कहने लगे, कुत्ता इंद्र और नवयुवक कामी पुरुष एक शरीके एक ही स्वभाव के हैं। पाणिनीय व्याकरण के अनुसार स्वान यौवन और मघवान शब्दों के रूप भी एक शरीके हैं। भरत जनक मुनि जन सचिव, साधु सचेत बिहाय, लागी देव माया सबहें, जथा जोग जनु पाय। भरत जी, जनक जी, मुनि जन, मंत्री और ज्ञानी साधु संतों को छोड़कर अन्य सभी पर जिस मनुष्य को जिस योग्य, जिस प्रकृति और जिस स्थिति का पाया, उस पर वैसी ही देव माया लग गई। कृपा सिंधु लखि लोग दुखारी, निज स्नेह सुरपति छल भारी। सभा राहु गुरु महेशुर मंत्री, भरत भगत सबके मत जंत्री। कृपा सिंधु श्री रामचंद्र जी ने लोगों को अपने स्नेह और देवराज इंद्र के भारी छल से दुखी देखा। कृपा सिंधु श्री रामचंद्र जी ने लोगों को अपने स्नेह और देवराज इंद्र के भारी छल से दुखी देखा। सभा राजा जनक, गुरु, ब्राह्मण और मंत्री आदि सभी की बुद्धि को भरत जी की भक्ति ने कील दिया। राम चितवत चित्र लिखेसी, सकुचक बोलत बचन सिखेसी। भरत प्रीति नत विनय बड़ाई, सुनत सुखद बरनत कठिनाई। सब लोग चित्र लिखे से श्री रामचंद्र जी की ओर देख रहे हैं, सकुचाते हुए, सिखाए हुए से वचन बोलते हैं। भरत जी की प्रीति, नम्रता, विनय और बड़ाई सुनने में सुख देने वाली है, पर उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। जासु बिलोक भगत लवलेषु, प्रेम मगन मुनि गण मिथिलेषु। महिमा तासु कहे किम तुलसी, भगत सुभाय सुमति हुलसी। जिनकी भक्ति का लवलेश देखकर मुनिगण और मिथिलेश्वर जनक जी प्रेम में मग्न हो गए। उन भरत जी की महिमा तुलसीदास कैसे कहे। उनकी भक्ति और सुंदर भाव से कवि के हृदय में सुबुद्धि हुलस रही है।
विकसित हो रही है। आप छोटे महिमा बढ़ जानी, कभी कुल कान मान सकुचानी। कह न सकते गुण रुचि अधिकाई, कह न सकत गुण रुचि अधिकाई। मति गति बाल बचन की नाई। परंतु वह बुद्धि अपने को छोटी और भरत जी की महिमा को बहुत बड़ी जानकर कभी परंपरा की मर्यादा को मानकर सकुचा गई। उसका वर्णन करने का साहस नहीं कर सकी। उसकी गुणों में रुचि तो बहुत है, पर उन्हें कह नहीं सकती। बुद्धि की गति बालक के वचनों की तरह हो गई, वह कुंठित हो गई। भरत बिमल जसु बिमल, भरत बिमल जसु बिमल, विदु सुमत चकोर कुमार। उदित बिमल जन हृदय नभ, हिकट करही निहार। भरत जी का निर्मल यश चंद्रमा है और कवि की सुबुद्धि चकोरी है, जो भक्तों के हृदय रूपी चकोर है। जो भक्तों के हृदय रूपी निर्मल आकाश में उस चंद्रमा को उदित देखकर उसकी ओर टकटकी लगाए देखती ही रह गई। भरत जी का निर्मल यश निर्मल चंद्रमा है और कवि की सुबुद्धि चकोरी है, जो भक्तों के हृदय रूपी निर्मल आकाश में उस चंद्रमा को उदित देखकर उसकी ओर टकटकी लगाए देखती ही रह गई। तब उसका वर्णन कौन करे। भरत सुभाव न सुगम निगम हूँ, लघुमति चापलता कवि क्षम हूँ। कहत सुनत सत्य भाव भरत को, सिय राम पद होय नरत को। भरत जी के स्वभाव का वर्णन वेदों के लिए भी सुगम नहीं है, अतः मेरी तुच्छ बुद्धि की चंचलता को कवि लोग क्षमा करें। भरत जी के सद्भाव को कहते सुनते कौन मनुष्य श्री सीता राम जी के चरणों में अनुरक्त न हो जाएगा। सुमिरत भरत प्रेम राम को, जे न सुलभुते सरिस बाम को। देख दयाल दशा सबही की, राम सुजान जान जन जी की। भरत जी का स्मरण करने से जिसको श्री राम जी का प्रेम सुलभ न हुआ, उसके समान अभागा और कौन होगा। दयालु और सुजान श्री राम जी ने सभी की दशा देखकर और भक्त भरत जी के हृदय की स्थिति जानकर, धर्म धुरीन धीर नयनागर, सत्य स्नेहशील सुख सागर। देश कालुल के समय समाजू, नीति प्रीति पालक रघुराजू। धर्म धुरंधर, धीर नीति में चतुर, सत्य स्नेहशील और सुख के समुद्र नीति और प्रीति के पालन करने वाले श्री रघुनाथ जी देश काल अवसर और समाज को देखकर बोले वचन बान सर बसु से, हित परिणाम सुनत ससिरस से। तात भरत तुम धर्म धुरीना, लोक वेद विद प्रेम प्रवीणा। तात भरत तुम धर्म धुरीना, लोक वेद विद प्रेम प्रवीणा। ऐसे तदनुसार ऐसे वचन बोले जो मानो वाणी के सर्वस्व ही थे, परिणाम में हितकारी थे और सुनने में चंद्रमा के रस अमृत के समान थे। उन्होंने कहा, हे तात भरत, तुम धर्म की धुरी को धारण करने वाले हो, लोक और भेद दोनों के जानने वाले और प्रेम में प्रवीण हो।
कर्म वचन मानस विमल, तुम समान तुम तात। गुरु समाज लघु बंधु गुण, कुसमय किम कह जाते। हे तात, कर्म से वचन से और मन से निर्मल तुम्हारे समान तुम ही हो। गुरुजनों के समाज में और ऐसे कुसमय में छोटे भाई के गुण किस तरह कहे जा सकते हैं। जानहु तात तरन कुल रीति, सत्य संध पितु की रति प्रीति। समहु समाज लाज गुरुजन की, उदासी न हित न हित मन की। हे तात, तुम सूर्य कुल की रीति को, सत्य प्रतिज्ञ पिताजी की कीर्ति और प्रीति को, समय समाज और गुरुजनों की लज्जा मर्यादा को, तथा उदासीन मित्र और शत्रु सबके मन की बात को जानने वाले हो। तुम्हें विदित सब ही कर करमु, तुम्हें विदित सब ही कर करमु। आपन मोर परम हित धर्मु, मोह सब भांति भरोस तुम्हारा। तदपि कहूँ अवसर अनुसारा। तुमको सबके कर्मों कर्तव्यों का और अपने तथा मेरे परम हितकारी धर्म का पता है। यद्यपि मुझे तुम्हारा सब प्रकार से भरोसा है, तथापि मैं समय के अनुसार कुछ कहता हूँ। तात तात बिनु बात हमारी, तात तात बिनु बात हमारी। केवल गुरुकुल कृपा सभारी, केवल गुरुकुल कृपा सभारी। न तरु प्रजा परिजन परिवारु, हमें सहित सब होत खुहारू। हे तात, पिताजी के बिना उनकी अनुपस्थिति में हमारी बात केवल गुरु वंश की कृपा ने ही संभाल रखी है। नहीं तो हमारे समेत प्रजा कुटुंब परिवार सभी बर्बाद हो जाते। जो बिनु अवसर अथवा दिनेशु, जग के कहु न होहि कलेशु। तस उत्पातो तात विधि कीना, मुनि मिथिलेश राख सबुलीना। यदि बिना समय के संध्या से पूर्व ही सूर्य अस्त हो जाए, तो कहो जगत में किसको कलेश न होगा। हे तात, उसी प्रकार का उत्पात विधाता ने यह पिता की असमायक मृत्यु किया है, पर मुनि महाराज ने तथा मिथिलेश्वर ने सबको बचा लिया। राज काज सब लाजपति, धर्म धरन धन धाम। गुरु प्रभाव पाले हैं सब हैं, गुरु प्रभाव पाले सब है। भल होए हैं परिणाम। राज का सब कार्य, लज्जा प्रतिष्ठा धर्म पृथ्वी धन घर, इन सभी का पालन और रक्षा गुरु जी का प्रभाव सामर्थ्य करेगा और परिणाम शुभ ही होगा। सहित समाज तुम्हार हमारा, घर बन गुरु प्रसाद रखवारा। मातु पिता गुरु स्वामी निदेशु, सकल धर्म धरनी धर शेषु। गुरु जी का अनुग्रह ही घर में और समाज में और वन, गुरु जी का प्रसाद अनुग्रह ही घर में और वन में समाज सहित तुम्हारा और हमारा रक्षक है। माता पिता गुरु और स्वामी की आज्ञा का पालन समस्त धर्म रूपी पृथ्वी को धारण करने में शेष जी के समान है। सो तुम करहु कराबहु मोही,
तात तरन कुल पालक होहु। सो तुम करहु कराबहु मोहु, तात धरन कुल पालक होहु। साधक एक सकल सिद्धि देनी, कीरत सुगति भूतिमय बैनी। हे तात तुम वही करो और मुझसे भी कराओ, तथा सूर्य कुल के रक्षक बनो। साधक के लिए यह एक ही आज्ञा पालन रूपी साधना संपूर्ण सिद्धियों को देने वाली है, कीर्तिमयी है, सदगतिमयी है और ऐश्वर्यमयी है, त्रिवेणी है। कीर्तिमयी, सदगतिमयी, ऐश्वर्यमयी, त्रिवेणी है। सो तुम करहु कराबहु मोहु, तात तरन कुल पालक होहु। साधक एक सकल सिद्धि देनी, कीरत सुगति भूतिमय बैनी। सो विचार सह संकट भारी, करहु प्रजा परिवार सुखारी। बाँटी विपत्ति सबहि मोहि भाई, बाँटी विपत्ति सबहि मोहि भाई। तुम्हि अवधि भरे बड़ी कठिनाई। इसे विचार कर भारी संकट सहकर भी प्रजा और परिवार को सुखी करो। हे भाई, मेरी विपत्ति सभी ने बांट ली है, परंतु तुमको तो अवधि तक 14 वर्ष तक बड़ी कठिनाई है। जान तुम्हि मृदु कहूँ कठोरा, कुसमय तात न अनुचित मोरा। होहु कोठाय सुबंधु सहाय, ओढ़े हैं हाथ असन हुई के धाय। होहि कोठाय सुबंधु सहाय, ओढ़े हैं हाथ असन हुई के धाय। तुमको कोमल जानकर भी मैं कठोर वियोग की बात कह रहा हूँ। तुमको कोमल जानकर भी मैं कठोर कह रहा हूँ। तुम्हें जान मृदु कहूँ कठोरा। हे तात, बुरे समय में मेरे लिए यह कोई अनुचित बात नहीं है। कुसमय तातन अनुचित मोरा। कठोर कुअवसर में श्रेष्ठ भाई ही सहायक होते हैं। होय कोठाय सुबंधु सुहा, होहि कोठाय सुबंधु सहाय, होय कोठाय सुबंधु सहाय। कठोर को अवसर में श्रेष्ठ भाई ही सहायक होते हैं। वज्र के आघात भी हाथ से ही रोके जाते हैं। ओढ़े हैं हाथ असनियों के धाए। सेवक कर पद नयन से, मुख सो साहिब होय। तुलसी प्रीति की रीति सुने, सुख बिसराहं सोय। सेवक हाथ पैर और नेत्रों के समान और स्वामी मुख के समान होना चाहिए। तुलसीदास जी कहते हैं कि सेवक स्वामी की ऐसी प्रीति की रीति सुनकर सुख भी उसकी सराहना करते हैं। सभा सकल सुन रघुबर वाणी, प्रेम पयोधे अमीय जनुसानी। शिथिल समाज स्नेह समाधि, देख दशा चुप सारद साधी। श्री रघुनाथ जी की वाणी सुनकर जो मानो प्रेम रूपी समुद्र के मंथन से निकले हुए अमृत में सनी हुई थी, सारा समाज शिथिल हो गया। सबको प्रेम समाधि लग गई। यह दशा देखकर सरस्वती जी ने चुप्पी साध ली। भरतय भयउ परम संतोषु, सनमुख स्वामी विमुख दुख दोषु।
भरतय भयहु परम संतोषु सनमुख स्वामी विमुख दुख दोषु मुख प्रसन्न मन मिटा विषादु भाजन गूंगे गिरा प्रसादु। भरत जी को परम संतोष हुआ। स्वामी के अनुकूल होते ही उनके तो खौर दोषों ने मुँह मोड़ लिया। वे उन्हें छोड़कर भाग गए। उनका मुख प्रसन्न हो गया और मन का विषाद मिट गया, मानो गूंगे पर सरस्वती की कृपा हो गई हो। कीन स प्रेम प्रणाम बहोरी बोले पाने पंकरुह जोरी नाथ भयउ सुख साथ गए को। नाथ भयउ सुख साथ गए को लहे हूँ लाहु जग जन्म भय को। उन्होंने फिर प्रेम पूर्वक प्रणाम किया और कर कमलों को जोड़कर वे बोले, हे नाथ, मुझे आपके साथ जाने का सुख प्राप्त हो गया और मैंने जगत में जन्म लेने का लाभ भी पा लिया। अब कृपाल जस आयस होई करों शीस धर सादर सोई सो अवलंब देहु मोय देहि अवधि पार पावों जेहि सेई। हे कृपालु, अब जैसी आज्ञा हो उसी को मैं सिर पर धरकर आदर पूर्वक करूं, परंतु देव आप मुझे वह अवलंबन कोई सहारा दें जिसकी सेवा कर मैं अवधि का पार पा जाऊं। देव देव अभिषेक हित गुरु अनुशासन पाए आन्यो सब तीरथ सलिलो तेह कह काह रजाए। हे देव स्वामी, आपके अभिषेक के लिए गुरुजी की आज्ञा पाकर मैं सब तीर्थों का जल लेता आया हूँ, उसके लिए क्या आज्ञा होती है। एक मनोरथ बड़ मन माही सबय सकोच जाते कह नाही कहूँ तात प्रभु आय सुपाई बोले बान स्नेह सुहाई। चित्रकूट सुच थल तीरथ बन खग मृग सर सर निरझर गिरिगन प्रभु पद अंकित अवन विशेषी आयस हों तो आवों देखी। अवश्य अत्रे आयसु सिर धरऊ तात विगत भय कानन चरहु मुनि प्रसाद बनु मंगल दाता पावन परम सुहावन भ्राता। ऋषिनायक जह आयसु देहि ऋषिनायक जह आयसु देहि राख्यूं तीरथ जलु थल तेहि। तुनि सुनि प्रभु बचन भरत सुख पावा मुनि पद कमल मुदित सिरुनावा। भरत राम संवाद सुन सकल सुमंगल मूल सुर स्वारथी सराहि कुल बरसत सुर तरु फूल। धन्य भरत जय राम गोसाई कहत देव हरसत बर आई। मुनि मिथिलेश सभा सब काहू भरत वचन सुन भयउ उछाहू। भरत राम गुण ग्राम सनेहु पुलक प्रशंसत राहु विदेहु। सेवक स्वामी सुभाउ सुहावन सेवक स्वामी सुभाउ सुहावन नेमु पेमु अति पावन पावन मते अनुसार सराहन लागी सचिव सभासद सब अनुरागी। सुन सुन राम भरत संवादु दुहु समाजु ही हरस विषादु। राम मात दुख सुख सम जानी कहे गुण राम प्रबोधि रानी। एक कहें रघुबीर बड़ाई एक सराहत भरत भलाई।
अत्रि कहेऊँ तब भरत सन शैल समीप सुकूप राखिय तीरथ तोयतः राखिय तीरथ तोयतः पावन अमेय अनूप। भरत अत्रि अनुशासन पाई जल भाजन सब दिए चलाई सानुज आप अत्रि मुनि साधु सहित गए जह कूप अगाधु पावन पाद पुण्य थल राखा प्रमुदित प्रेम अत्रि यस भाखा तातय नाद सिद्ध थल एहु लोप्यों काल विदित नहीं केहू। तब सेवकन सरस थलु देखा तब सेवकन सरस थलु देखा किन सुजस हित कूप विशेषा विधिवश भयहु विश्व उपकारु सुगम अगम अति धर्म विचारु। भरत कूप अवकयहि लोगा अति पावन तीरथ जल जोगा प्रेम सनेम निमज्जत प्राणी प्रेम सनेम निमज्जत प्राणी होई हैं विमल करम मन वाणी। कहत कूप महिमा सकल गए जहाँ रघुराव अत्रि सुनायऊँ रघुबरें तीर्थ पुण्य प्रभाव। कहत धर्म इतिहास सप्रीत कहत धर्म इतिहास सप्रीति भयहु भोर निश सो सुख बीति नित्य निभाय भरत दो भाई राम अत्रि गुरु आय सुपाई सहित समाज साज सब साधें सहित समाज साज सब साधें चली राम बन अटन पया दें कोमल चरण चलत बिनु पनहि भई मृदु भूमि सकुच मन मनहि कुशकंटक कांकरी कोराई कटुक कठोर कुवस्तु दुराई महिमंजुल मृदु मार्ग कीने बहत समीर त्रिविध सुखुलीने। सुमन बरस सुर घन कर छाही सुमन बरस सुर घन कर छाही विटप फूल फल तृण मृदुताही विटप फूल फल तृण मृदुताही मृग बिलो के खग बोले सुबानी सेवहि सकल राम प्रिय जानी प्रभु सप्रेम पछतान सुहाई हरहु भगत मन की कोटेलाई।